दोस्तों ये देख सकते हैं कि अदरक की जो रस होती है ये पिला रहे हैं सबको। देख लो, ये इमृत का धार है। सब पिला रहे, देख लो। वो तो पी लिया और ये भी पी लिया, ये चाय पी रहा है। ये भी पी रहा है। थोड़ा सा इसको भी पिला दीजिए। इसे ज़्यादा खांसी आ रही है। इसे काले को ये देख के कहना चला जल्दी। ऐसा नहीं सुबह चीनी पे खानी क्यों ले तो गिरा है ना, चीनी खा ले। तो आप सब देख सकते हैं कैसे चीनी उठाकर मुंह बनाया हुआ है। देख लो। और इसे देख लो।